हेलो दोस्तों वाइन मेकिंग के इस चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज ये देखिए वाइन फ़िल्टर का मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ। ये देखिए इसको मैं अनपैक करने जा रहा हूँ। ये मैंने अमेजोन से मंगवाया था। तो ये देखिए आज आपको दिखाता हूँ ये वाइन फ़िल्टर कैसा है, आपको ये कैसा वर्क करता है वो भी दिखाऊँगा। तो दोस्तों ये देखिए अभी इसको मैं अनपैक कर लेता हूँ और बाद में आपको दिखाता हूँ कि ये कैसा वर्क करता है। तो दोस्तों मैंने पहले भी एक फ़िल्टर ऑर्डर किया था, वो उसका ऑर्डर कैंसिल हो गया था। तो ये भला अभी मुझे 1.5 महीना बाद इसका डिलीवरी मिला है। इन्होंने बहुत लेट कर दिया इसका डिलीवरी देने में। ये 1.5 महीना बाद मिला है, 500 रुपये में आया है। तो दोस्तों चलिए इसको अनपैक कर लेते हैं। तो दोस्तों ये देखिए हमने इसको अनपैक कर दिया है। ये देखिए ये पाइप है और ये देखिए इसमें एक फ़िल्टर लगा हुआ है और ये एक बोतल में ये देखिए घुसाड़ कर इसको ऐसे दबा कर इसमें से निकालने के लिए है। ये देखिए इसमें फ़िल्टर दोस्तों ये छन्नी लगा हुआ है वाइन को छानने के लिए। ये देखिए बढ़िया फ़िल्टर लगा हुआ है और ये दूसरी साइड जिसको दबाकर बोतल में डाला जाता है, जिसे वाइन बोतल में जाता है सीधा। तो दोस्तों चलिए इसको हम उपयोग करके देख लेते हैं कि यह कैसा वर्क कर रहा है। तो दोस्तों ये देखिए मैंने वाइन को डिकंटेशन करने के लिए रखा था। अभी मेरे पास कोई वाइन फ़िल्टर करने वाला नहीं था, तो ये मैं इसी को ही आपको प्रयोग करके बता रहा हूँ कि कैसे इसको उपयोग किया जाता है इस फ़िल्टर को। तो दोस्तों ये देखिए ये फ़िल्टर वाला जो जहाँ छन्नी लगा हुआ है इसको इस जार में डाल देना है। ये देखिए इसको जार में डाल देना होता है। और दोस्तों ये देखिए ये दूसरा वाला सिरा ये इसको बोतल में डालकर ऐसे दबा देना होता है। ये देखिए ऐसे, तो ये वाइन जो है ऐसे आना शुरू हो जाता है। ये देखिए ये बढ़िया वाइन आना स्टार्ट हो चुका है। बढ़िया है ये फ़िल्टर करने के लिए, ठीक है। बाकी दोस्तों इसमें थोड़ा ख़राबी था, ये मैंने अब इसको खोल के इसको सही थोड़ा किया है। बीच में से इसका जो पत्ती होता है वो ख़राब था, इसमें बीच में छोटा पत्ती लगा हुआ होता है। तो ठीक है दोस्तों ये बढ़िया काम कर रहा है, ये बढ़िया फ़िल्टर करेगा। तो आपने मंगवाना है तो आप अमेजोन से मंगवा सकते हो। जो 500 रुपये में आपको अमेजोन से मिल जाएगा। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से इसको बाय कर सकते हो। इसका डिलीवरी मुझे बहुत लेट मिला था, 1.5 महीना बाद इसका डिलीवरी मिला है। आपको भी अगर ख़रीदना हो तो आपको 1.5 महीना वेट करना पड़ेगा, फिर आपको ये मिलेगा। तो दोस्तों ये देखिए इसको मैंने फ़िल्टर कर लिए हूँ। ये देखिए बढ़िया फ़िल्टर हो चुका है। तो दोस्तों ठीक है, इतना बढ़िया भी मुझे नहीं लगा, मुझे वैसे भी फ़िल्टर करना जी अच्छा लगता है। ये देखिए इसके साथ भी इतना मज़ा नहीं आया फ़िल्टर, मुझे लगता है इतना बढ़िया नहीं है। बाकी आपका मर्ज़ी, आपने ख़रीदना हो तो आप ख़रीद लीजिएगा। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। थैंक यू दोस्तों।